हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गई आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी S25 अल्ट्रा डिवाइस है जी? कैसे अगर आपके पास भी सैमसंग का S25 अल्ट्रा डिवाइस है, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आने जाए कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स करूँ। उससे पहले मैं आपसे एक बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो के लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस यहाँ पर सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है हमारे मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर की साउंड है या आवाज़ है कम हो चुकी है। किसी भाई का सवाल है हमारे डिवाइस में ऑटोमेटिक स्पीकर की साउंड है रुक गई है। किसी भाई का सवाल है सिंगल स्पीकर में आवाज़ आ रही है, सिंगल स्पीकर में आवाज़ आना बंद हो चुकी है। कोई भी सवाल हो स्पीकर के रिगार्डिंग मैं आपको सिंपली लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा। सेम सेटिंग आपको फॉलो करना है। कोई भी सवाल हो स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई हो वो भी निकल कर बाहर आ जाएगी, स्पीकर में प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। तो चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है, कम साउंड हो गया है, आ नहीं रहा है। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको सिंपली नेक्स्ट स्टेप का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। सैमसंग डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ बग आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू दिखने मिलते हैं। तो आपको सिंपली नेक्स्ट स्टेप का वेट करना है और वो बग फिक्स अपडेट होगा, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। अगर स्पीकर का इशू आया है अपडेट के साथ तो देन यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही ऊपर की साइड एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबीटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबीटी पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग एनहेंसमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे सबसे नीचे आना है, आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फोन स्पीकर, एक ऑप्शन दिखाई देगा कनेक्ट ऑडियो। आपका कोई ब्लूटूथ वगैरह है तो आप ऑडियो को डिसमिस कर सकते हो, फोन स्पीकर है तो आप इसे कर सकते हो। हम बात करते हैं स्पीकर की। सबसे नीचे आपको फोन स्पीकर की सेटिंग दिखाई दे रही हुई, आपको चेक करना है ये लेफ्ट की साइड है कि राइट की साइड है। यहाँ से आप कह सकते हो, आप चाहे तो एक स्पीकर को बंद कर सकते हो ऊपर वाला या नीचे वाला, लेफ्ट या राइट करके देख लेना। दोनों स्पीकर को बंद कर सकते हैं बट एक बार में एक स्पीकर को आप बंद कर सकते हो। तो चेक कर लेना कहीं आपका लेफ्ट या राइट तो नहीं है। सभी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, बीचों बीच में फिर भी साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। तो आपको करना क्या है, लेफ्ट या राइट करके दोबारा से इसे बीचों बीच में लगा देना है। अब आपको ट्राई करना दोनों स्पीकर में साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सबसे पहले ये ट्राई करना है, अगर ऊपर वाले स्पीकर में साउंड नहीं आ रहा है या नीचे वाले में नहीं आ रहा है, इसे ट्राई करने के बाद इसे हिलाने के बाद भी बीचों बीच में लगाने के बाद भी नहीं आ रहा है, तो समझ लें आपका एक वो स्पीकर खराब है जिसमें साउंड नहीं आ रहा है। आना चाहिए भले ही कम आ रहा हो, सबसे पहली बात आ रहा है तो आपका स्पीकर चाहिए। और ये लेफ्ट राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना प्रॉपर तरीके से, दोनों स्पीकर में साउंड आने लगेगा। देन आपको आना है बैक। अब किसी भाई का सवाल है स्पीकर में पानी भर चुका है या हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी साउंड कम आ रहा है, तो आपको गूगल पे जाना है, यहाँ पर सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको ऊपर करना है स्क्रीन को, ये बॉक्स दिखाई रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी आपके स्पीकर में भरा हो ये निकाल कर फेंक देगा। यहाँ पर ऐड वगैरह आ सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें क्योंकि गूगल पर है तो आपको ऐड को यहाँ पर हटा देना, ठीक है। ऐड पर ध्यान नहीं देना। आपको ये बॉक्स दिखाई रहा है पानी से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक करते हैं एक बार। तो आपने देखा ऐसे आपको ट्राई करना है और लगातार आपको इसे 20-20 सेकंड तक चलने देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे साउंड लाउड होगा, जैसे इस पर क्लिक कर दोगे साउंड ऑफ हो जाएगा। तो आप इसे ट्राई कर सकते हो, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएगा। पानी भरा हो, धूल मिट्टी कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में से साउंड आने लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।